अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान प्रॉपर्टी लीडर्स गाइस, यू आर वाचिंग प्रोग्राम बहरिया के रंग आतिफ भट्टी के संग। आज हम जिस स्पॉट पे मौजूद हैं ये AQ बाज़ार के नाम से ये प्रोजेक्ट है। AQ बिल्डर्स का है। AQ स्टैंड फॉर अबुल कासिम रियल एस्टेट एंड बिल्डर्स। इनके ऑलरेडी बहरिया टाउन कराची के अंदर बहुत सारे सक्सेसफुल प्रोजेक्ट्स हैं, जिनमें से ये तकरीबन 4-5 प्रोजेक्ट अपने कस्टमर्स को हैंड ओवर कर चुके हैं। ये बैक साइड पे आप देख सकते हैं, ये मशीनरीज वर्क कर रही हैं। बेसमेंट का जो काम है वो यहाँ पे हो रहा है। खड्डा वगैरह लग चुका है और डिगिंग आलमोस्ट स्टार्ट हो चुकी है। मशीनरी वर्क करती हुई आपको नज़र आ रही है। ये जहाँ पे सारी ये आप साइडों पे देख रहे हैं, ये आपको एलुमिनियम के शटरिंग हुई नज़र आ रही है। ये सारा यहाँ पे AQ बाज़ार की लोकेशन है। इसमें मैं बताता चलूँ सराउंडिंग, पहले मैं आपको बता देता हूँ कि बैक साइड पे मेरे कैमरा मैन आपको दिखाएंगे कि एडवेंचर लैंड है, थीम पार्क जिसको कहते हैं। ये बैक साइड पे कुछ प्रोजेक्ट्स हैं। प्रीसेंट 2 की लोकेशन आपको मिलती है। बिल्कुल सामने फ्रंट पे यहाँ से मेरी बैक साइड पे आपको अपार्टमेंट्स मिलते हैं बहरिया के। और मेरी यहाँ से लेफ़्ट साइड पे अगर आप लोग देखना चाहें तो मेरी लेफ़्ट साइड पे इम्तियाज़ मेगा मॉल है। इन दोनों लोकेशंस के सेंटर में 60 फीट का एक रोड है और उसके साथ ही जो है वो आपको मिलता है इम्तियाज़ मेगा मॉल। ये सामने जो अभी आपको करंट लोकेशन मिल रही है, ये सामने बना हुआ स्ट्रक्चर जो आपको बिल्डिंग नज़र आ रही है, ये इम्तियाज़ मेगा मॉल की बिल्डिंग है। ये ऑपरेशनल है। अब ये AQ बाज़ार का कंसेप्ट आपको मैं समझाता चलूँ कि ये एक बाज़ार टाइप का कंसेप्ट इसके अंदर दिया गया है, जो कि बहरिया टाउन कराची की हिस्ट्री में फ़र्स्ट टाइम है। इसके अंदर आप लोगों को बाउंड नहीं किया गया। आप कोई भी अपना बिज़नेस यहाँ पे स्टार्ट कर सकते हैं। बेसिकली बहरिया के जो ऑफिशियल बिल्डर्स हैं, जो ऑथेंटिक बिल्डर्स हैं या रजिस्टर्ड बिल्डर्स हैं, वो यहाँ पे हर तरह की कम्युनिटी को वेलकम करने के लिए उन्होंने ये प्रोजेक्ट दिया है। ऐसे लोग जो छोटा बिज़नेस अपना करना चाह रहे हैं, छोटी इन्वेस्टमेंट से, वो लोग भी यहाँ पे शॉप परचेज़ कर सकते हैं। इसमें कॉन्सेप्ट मैं आपको बताता चलूँ कि इसमें ग्राउंड है, फिर उसके बाद फर्स्ट फ्लोर है, सेकंड फ्लोर है। ये 3 फ्लोर्स हैं। इसके बाद ऊपर 3rd फ्लोर पे पार्किंग है। फिर उससे ऊपर ऑनवर्ड जो है वो आपको इब्ने अब्बास हाइट्स के नाम से अपार्टमेंट्स मिलते हैं। अब मैं रेट्स आपको बताता चलूँ कि यहाँ पे जो सेकंड फ्लोर का रेट है वो 18,000 रुपया पर स्क्वायर फिट है इस वक्त। फर्स्ट फ्लोर का जो रेट है वो 23,000 रुपया पर स्क्वायर फिट है। अब ग्राउंड के अंदर इसमें 2 कैटेगरीज़ हैं। इसमें कुछ शॉप्स हैं जो इनर शॉप्स हैं। इनर शॉप्स जो हैं वो 34,000 रुपीज़ पर स्क्वायर फिट, मतलब 34,000 रुपया पर स्क्वायर फिट का रेट है उनका। अब जो आउटर शॉप्स हैं, लेट्स सपोज जो इस तरफ रोड को फेस करेंगी, इस तरफ को फेसिंग होगी, इम्तियाज़ की तरफ फेसिंग होगी, मतलब जो ओपन शॉप्स हैं वो यहाँ पे आउटर शॉप्स हैं और उनका रेट जो है 36,000 रुपये पर स्क्वायर फिट है। ग्राउंड की जो शॉप्स हैं उसमें जो कार पार्किंग है, मैंने जिस तरह आपको बताया कि ग्राउंड है, फिर फर्स्ट है, फिर सेकंड फ्लोर है, फिर 3rd फ्लोर जो बेसिकली दिया गया है, और जो बेसमेंट नीचे बना रहे हैं ये लोग, वो बेसिकली दोनों जो फ्लोर्स हैं वो पार्किंग के पर्पज़ के लिए हैं। इसमें ग्राउंड फ्लोर पे अगर आप शॉप लेते हैं तो 3 लाख रुपया पार्किंग का है। फर्स्ट और सेकंड फ्लोर पे अगर आप लोग लेते हैं इस पर तो उस पर जो है वो आपको 2 लाख रुपये कार पार्किंग के एडिशनल पे करना पड़ेंगे। अब वो जो एडिशनल आप पे करेंगे, इट्स मीन कि कोई भी अनऑथराइज पर्सन आपकी वो पार्किंग की स्पेस यूज़ नहीं कर सकता। आपको वो पार्किंग की स्पेस अलॉट कर दी जाएगी आपके शॉप नंबर के साथ, ठीक है। और उसकी कह लें कि मिल्कियत भी उस चीज़ पे आपकी अपनी होगी। जिस तरह मैंने ऑलरेडी कहा कि अननाउन या अनऑथराइज कोई भी पर्सन इस चीज़ को यूज़ नहीं कर सकेगा। अब इसके ऊपर जो अपार्टमेंट्स दिए गए हैं उसमें फ़ाइल मर्जिंग की ऑप्शंस हैं। इन शॉप्स के अंदर फ़ाइल मर्जिंग की ऑप्शंस हैं। जिन लोगों की डिस्प्यूटेड लैंड की फ़ाइल्स हैं वो इसमें मर्ज करवा सकते हैं। और इसके जो ऊपर अपार्टमेंट्स हैं उनकी अगर आप डिटेल्स चाहते हैं तो स्क्रीन्स पे हमारे नंबर्स दिए गए हैं, आप लोग हमारे साथ कोऑर्डिनेशन कर सकते हैं। इसके PDF प्लान्स वगैरह हम लोग आपको प्रोवाइड कर देंगे। ये बिल्डर्स का कोई मैं क्या 14वां प्रोजेक्ट है जो यहाँ पे बहरिया के अंदर ये लोग कर रहे हैं। एक सुपर मार्केट के नाम से इनका प्रोजेक्ट है। हमारे चैनल्स पे आप लोग उसकी वीडियोस देख सकते हैं कि 1 साल के अंदर उन्होंने उसका ग्रे स्ट्रक्चर कंप्लीट कर दिया है। ये इन लोगों की क्रेडिबिलिटी है। और हम लोग एज अ रियल एस्टेट कंसल्टेंट और हम लोग मार्केटिंग करते हैं, सेल्स एंड मार्केटिंग हमारी कंपनी है। उस पर्पज़ को देखते हुए हम लोग सिर्फ उन्हीं लोगों के साथ काम करते हैं जिनकी अपनी एक क्रेडिबिलिटी है, जिनका एक अपना नाम है, ठीक है, और उनका नाम, उनका काम, उनकी पहचान है।
इस प्रोजेक्ट के अकॉर्डिंग जिस तरह ऑलरेडी मैंने आपको बताया, आप लोगों की कोई भी क्यूरीज हो, ऊपर जो इब्ने हाइट्स के नाम से अपार्टमेंट्स बन रहे हैं उनकी भी डिटेल आप लोग हमसे असेस कर सकते हैं। अगर आप शॉप्स परचेज़ करना चाह रहे हैं उसकी भी आप लोगों को इन्फॉर्मेशन जो है वो प्रोवाइड की जाएगी। स्क्रीन पे नंबर दिए गए। मेरा नाम आतिफ़ है, आप मेरे साथ भी कोऑर्डिनेशन कर सकते हैं। मज़ीद इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ के लिए देखते हैं पाकिस्तान प्रॉपर्टी लीडर्स। थैंक यू सो मच। अल्लाह हाफिज़।